बात है ये घर घर की। सीलिंग फैन की आवाज आती है चरचर की, आवाज करके बड़ा तंग करता है, जब देखो शांति भंग करता है। सरकारी दफ्तर में तो ये बड़ा शोर मचाता है, हाँ प्राइवेट में थोड़ा शांत नजर आता है। छत पे लगा पंखा कई बार मुझसे बात करता है कि बिजली के झटकों से वो भी कितना डरता है। इलेक्ट्रिक शॉक खा खा के वो भी परेशान हो जाता है, तभी तो चरचर की आवाज करके अपना दुखड़ा सुनाता है।